रिएक्शन दिखना। ओए बेटा कितना को या को हटाला ओ भाई। आज मैं आप लोग को डिस्क्लेमर दे देता हूँ पहले से कि इस बाइक के बारे में डिटेल्स के बारे में मैं उतना ज़्यादा मालूम नहीं है, थोड़ा बहुत मालूम है वो बताने वाला हूँ आपको। और इस बाइक का आज सिर्फ साउंड का वीडियो होने वाला है, मैं बता देने वाला हूँ, सिर्फ साउंड ही का मज़ा लेना आप। अभी चलते हैं हम। हाँ ये रहा, आप स्टार्ट किया। पता नहीं आपको मेरा साउंड आएगा कि आज, पता नहीं एकदम भी, लेकिन आप सिर्फ इस बाइक को एंजॉय करना आज। देखो देखो मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, खुद ब खुद छोड़ा है पटाखे। तो इस बाइक के बारे में मैं बताता हूँ। इसमें आपको 19.1 हॉर्स पावर का इंजन मिल जाता है और जो टॉर्क प्रोड्यूस करता है वो शायद 28.3 टॉर्क है। और इंजन जो है वो 346 ऐसा ही कुछ है। रिएक्शन दिख रहे हो? क्या साउंड आता है ब्रो, क्या साउंड आता है। हाय। तो यहाँ पे मेरा स्कूटी का पेट्रोल बढ़वा रहा है, मतलब डाल रहा है मेरा दोस्त। मेरा पास पैसा नहीं है, मैं गरीब आदमी हूँ, तो समझ पा रहे हो। तो वो आ रहा है, उसको आने देते हैं और हम लोग इसको एंजॉय करते हैं। ये चाचा क्या कर रहे हैं दिखना, मैं किल स्विच भी नहीं कर रहा हूँ, खुद ब खुद मारेगा। यहाँ पे रिएक्शन भाई, रिएक्शन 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 दिखना। ओ भाई पटाखा ही पटाखा, हेलीकॉप्टर है, पूरा हेलीकॉप्टर, पूरा हेलीकॉप्टर, क्या बताऊँ। मेरा दोस्त किधर गया, मेरे को वो दिखाई क्यों नहीं दे रहा है, मैं इतना दूर आ गया हूँ क्या। और यहाँ पे और एक स्टैंडर्ड होगा जो कि मेरा बहुत फेवरेट है रॉयल एनफील्ड में। इन्हीं की तो कमी है ज़िंदगी में, इन्हीं की तो कमी है। इन जैसे ऑटो वाले ना हो राइड में, आपको अगर राइड में ये लोग नहीं दिखाई दिए तो आपका वीडियो ही वीडियो नहीं बना। तो इसके बारे में थोड़ा डिटेल में बताओ तो लोग बोलते हैं बहुत ज़्यादा भारी होता है रॉयल एनफील्ड, बहुत ही हैवी होता है। तो ये गलत फहमी आप हटा दो माइंड से। ये इतना भी हैवी नहीं है जो लोग सोचते हैं, इतना भी हैवी नहीं है, आप हैंडल कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम भी नहीं है।
पटाखा ही पटाखा ब्रो। अभी और सामने जाके क्या करें, घुमा लेते। मेरे को लगता नहीं है बाइक के लिए मुझे रिएक्शन मिल रहा है, मेरे को जितना लगता है मेरे फ़ोन के वजह से मेरे को रिएक्शन मिल रहा है। ओह, बात कर रहा था कि हेवी के बारे में। उतना ज़्यादा हेवी नहीं होता है बाइक इसमें। इसका प्रॉब्लम ये होता है कि इसका इंजन बहुत ज़्यादा हीट होता है, इसीलिए ये प्रॉब्लम है। अगर बाई चांस आपका पैर लग गया, सोचो काम ख़त्म। तो उतना ज़्यादा हेवी नहीं होता है, तो आप उतना ज़्यादा टेंशन मत लो, ले सकते हो आप। होए कैसे चल जाएगी रिएक्शन भाई सी बेतला। ओए हेवी नहीं होता है, बहुत इजी कंट्रोल है, बहुत इजी कंट्रोल। लोग जितना सोचते हैं ना हेवी होता है, वैसा नहीं होता है। लोग अफवाह ही फैलाते रहेंगे। आप आपका ड्रीम दिखो, आपको जो लेना है, जो मर्ज़ी करना है वो करो। ओए बेटा किता को यो को ऑटोला को यो की गुरे भाई उठा को मेरा इधर तक लग रहा है। हाँ हर कोई साइड ले रहा है। साइड ले लिया सबने, हॉर्न का ज़रूरत ही नहीं है भाई। ओए छपरी राइडर मिल गया। ओ भाई ओ भाई ओए आस्ते। क्या हो रहे भाई। तो ये रहा हमारा दन्नो को देखो कितना साफ सुथरा लग रहा है। तो चलते, अभी वीडियो एंडिंग करने का समय आ गया और इसका स्टैंड इतना हार्ड है क्या बताओ। ओ भाई तो आज का वीडियो यहाँ पे ही ख़त्म होता है। तो कैसा लगा वीडियो बताना एक बार ही कमेंट करके। पिकलूनी। सो यही था आज का वीडियो। हमारे वीडियो क्या छोड़ते दे। क्या कर रहा है भाई, परस ना आ रहा पर वाला। तरकारी गरम हो रहा है। तो यही था आज का वीडियो। होप करता हूँ आप सभी को अच्छा लगा होगा। आज ज़्यादा बातें नहीं किया क्योंकि आपको पता है इसका बारे में बात करके भी क्या फ़ायदा। इसका सिर्फ साउंड के लिए मैंने वीडियो बनाया था। तो होप करता हूँ आप सभी को अच्छा लगा होगा। वीडियो शॉर्ट एंड सिंपल था वीडियो। और मिलते और एक से नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, बूम।